अब माननीय राष्ट्रपति जी से प्रार्थना है कि दीप प्रज्वलित कर कथा का उद्घाटन सत्र को प्रारंभ करने की कृपा करें। माननीय पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री से अनुरोध है कि इथिक्स मैटर द टाइम्स नाउ का विमोचन कर इसकी प्रति माननीय राष्ट्रपति जी को भेंट करने की कृपा करें। अब मैं हरिजन सेवक संघ के अध्यक्ष प्रोफेसर डॉक्टर शंकर सन्यार, जो कि एक महान गांधी विचारक हैं और इस संस्था को सींचने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और इन अपनी सत्य निष्ठा से इस संस्था को आगे बढ़ाने में लगे हैं, मैं उनसे निवेदन करूंगा, अनुरोध करूंगा कि कथा उद्घाटन सत्र में पधारे महानुभावों को स्वागतार्थ अपने उद्बोधन प्रस्तुत करें। प्रोफेसर डॉक्टर शंकर सन्याल जी। नमस्कार। रिस्पेक्टेड श्री रामनाथ कोविंद जी, ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, पूज्य मुरारी बापू जी, श्री प्रहलाद सिंह पटेल, ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्टेट, इंडिपेंडेंट चार्ज कल्चर एंड टूरिज्म गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, स्वामी चिदानंद सरस्वती जी, श्री आर एस बजोरिया जी एंड ऑल अदर बोर्ड मेंबर्स ऑफ हरिजन सेवक संघ, अदर डिस्टिंग्विश्ड पार्टिसिपेंट्स फ्रॉम इंडिया अब्रॉड। At the outset, I extend my heartiest and warm welcome to Honorable President of India, Pujya Murari Bapu, Sri Prahlad Singh Patel Ji, Pujya Swami Ji, and everyone present in this august gathering. Just a few minutes ago, the 9-day Manas Harijan Gandhi Katha, based on Ramcharit Manas by Pujya Murari Bapu, internationally acclaimed Kathakar, was initiated by the hands of Honorable President of India, Sri Ramnath Kovind ji. We feel proud that Pujya Murari Bapu, in spite of his busy schedule, has kindly consented to our proposed to hold a 9-day long Katha in our historic campus, Harijan Sevak Sangh, Gandhi Ashram, which had the benign footsteps of Gandhiji, Mahatma Gandhi and Kusturba, and freedom fighters like Netaji Subhas Chandra Bose,
Jawaharlal Nehru, Sardar Vallabh Bhai Patel, Khan Abdul Ghaffar Khan, Maulana Abul Kalam Azad, and many stalwarts of the country. We are also extremely glad to have the statue of Gandhiji in Mahadev Desai Library, where many rare and valuable documents and books of Gandhiji and on Gandhiji are being digitized by the Sangh and the Gandhi Interpretation Center from where youth, student, and Gandhian researchers may get access to Gandhiji's life and mission being inaugurated by the auspicious hand of the Honorable President of India. I may mention that we have been celebrating 150th birth anniversary of Father of the Nation in a befitting manner. We believe that mere celebration his birthday will not uphold his mission and vision, but we all have to work hand in hand in propagating his ideas and ideals to the grassroots level. We, the believers and followers of the ideals of Gandhiji, Vinobaji, Jay Prakash Ji, and Didi Nirmala Deshpande, should work unitedly with our mission in the official moment and in this critical moment and raise the voice, Judh Nahi, Bhut Chahiye, Goli Nahi, Boli Chahiye. Not war, but peace, not bullet, but dialogue. Gandhians do not believe in war and loss of human life. To us, every life is precious, whether it belongs to our country or other. Hence, serious attempts are required to be made to cool down the situation through negotiation and exchange of goodwill between the conflict-stricken countries. We from the Gandhian fraternity would request you all to have faith in tenets of Gandhiji, which spoke on non-violence, peace, fraternity, universal brotherhood. It is a matter of utmost pleasure that with the blessing of Honorable President of India, Honorable Minister of Culture and Tourism, Government of India, Sri Prahlad Singh Patel, along with other concerned department, extended immense support by way of which these books are being recovered through digitization, along with the process of retrieving some important manuscript of Gandhiji's works and other rare documents by renovating Mahadev Desai Library and newly established Gandhi Interpretation Center after 50 years of its establishment. Here I want to give a call to all like-minded constructive personalities and institutions, including Gandhians organization and associates, to come forward and work hand in hand to spread the message of love, peace, and fraternity, and universal brotherhood, for which the whole world is looking forward to, and work for the welfare of the downtrodden in the grassroots level, as emphasized by Mahatma Gandhi. I place all my energy in further strengthening the status of the Sangh, so that it continues to function in one of the pioneering organizations devoted to the cause of the society. On the verge of the 150th birth anniversary of Mahatma Gandhi, I, along with my team members, our committee members, are trying our best to associate all like-minded Gandhians and institutions with us. If we work unitedly, we may surely send a message of peace, harmony, and fraternity to the whole country as well as globally on the occasion of the 150th birth anniversary of Bhayan Bapu. We have taken a decision to raise the Gandhian volunteer force 150,000 during the celebration of 150th year of birth anniversary. They will disseminate the message of goodwill among the masses. We have taken a program to hold exhibition on Gandhiji, and we desire to reach all states of India, which may cross a minimum 150 exhibition, holding of exhibition in different educational institutions, organizations have already started throughout the country and have received huge accolades from all corners. We have also taken the program
to reprint the books of different regional languages on Gandhiji and his messages. These books are at present out of the market. We would like to distribute these books among the students of educational institutions so as to rekindle in them fresh thinking about Gandhiji and his mission of peace and universal brotherhood. We are also thinking about taking a program of skill development among the poor and downtrodden people of the villages so that they can start it in their own feet. We would also take a program to encourage women's empowerment in every corner of the society. Gandhiji gave high importance to sanitation and cleanliness. This has been a basic program of Harijan Sevak Sangha from its inception. So we have to take some concrete program on it with the help of the concerned authority. It is reported that still these practices are in vogue in various places. To eradicate this problem, we would urge upon our state branches to take affirmative steps after conducting baseline survey. Our workers approach the candidate to take care and prevent incident to atrocities and other evils. We appreciate the step taken by our Honorable Prime Minister, Sri Narendra Modi, as a mission of this. Lastly, I would like to convey my gratitude to all our friends who gave me this opportunity to serve this historic post of President of Harijan Sevak Sangha, the post which was once adorned by all India luminaries like G.D. Birla, Mata Rameshwari Nehru, Biyogi Hariji, Padma Vibhushan Didi Nirmala Deshpande, spiritual daughter of Sant Vinoba Bhave, an eminent Sarvodaya leader of the country and others. I would once again like to express my heartfelt regards to Pujya Murari Bapu and his disciples who created a havoc in these last two months. I also thanks to Hamid Chidananda Saraswati Ji of Paramatma Nikitan, Prahlad Singh Patel Ji, Minister of State, Minister of Culture, and Gandhi Siti Darshan Samiti, R.S. Bajoraya Ji, and disciple of Bapu, Executive Committee, Central Board members, staff members, all my fellow friends, well-wishers, who have extended their wholehearted support, without which it may not be possible for us to organize such a grand program. Namaskar. Maniya Rashtrapati Ji se prarthana hai ki Gandhi Smriti Darshan Samiti dwara nirmit Mahatma Gandhi Quiz Application App ka button daba kar shubharambh karne ki kripa kare.
माननीय संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री श्री प्रहलाद सिंह पटेल जी से अनुरोध है कि इस अवसर पर दो शब्द कहने की कृपा करें। महामहिम राष्ट्रपति जी, पूज्य मुरारी बापू जी, पूज्य महाराज जी, सान्याल जी, उपस्थित सभी आदरणीय मातृशक्ति, आदरणीय नागरिक बंधुओं, मैं संस्कृति मंत्रालय की तरफ से महामहिम राष्ट्रपति जी का, पूज्य बापू का इस प्रांगण में अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। गांधी जी की 150वीं जयंती पर्व पर इस कार्यक्रम की जो दिव्यता है, इस उपस्थिति से निश्चित रूप से बढ़ जाती है। मैं तो अभी तक मुरारी बापू जी की जो राम कथाएं हैं हम लोग टीवी पर सुनते थे, पर उस बात से मैं इस बात पर, इस निष्कर्ष पर जरूर पहुंचा हूं कि जब कभी हम किसी पत्थर में प्राण प्रतिष्ठा करके उसका पूजन करते हैं, उसको भगवान मान लेते हैं, ऐसा अगर कहीं देखने को मिलता है जब मुरारी बापू राम कथा कहते हैं, तो ऐसा लगता है कि उसकी प्राण प्रतिष्ठा हो गई है, वो खुद भी और सामने बैठा हुआ हर व्यक्ति उससे एक रूप हो जाता है। और उस स्थिति में महामहिम राष्ट्रपति जी की उपस्थिति उसको, उस प्रतिष्ठा को और बढ़ा देती है, उस प्राण प्रतिष्ठा की सार्थकता को साबित कर देती है। मैं तो अपने आप को धन्य मानता हूँ जब मैं महामहिम राष्ट्रपति जी के पास एक सौजन्य भेंट के नाते गया था, और उसी समय उनके आदेश के बाद मैं इस अभियान में शामिल हुआ हूँ, ये कहने में मुझे कोई संकोच नहीं है। मैं चाहता हूँ कि गांधी जी की ये पुण्यभूमि इसके बाद अपनी चैतन्यता को और ऊपर तक ले जाएगी। मैं समझता हूँ इस उपस्थिति का परिणाम होगा। मुझे जो चीज़ें संकेत में भी कही गई हैं, मैं विश्वास करता हूँ कि मेरे रहते वो पूरी होंगी। यहाँ पर बैठे हुए सभी गणमान्य जन, अभी कुछ दिन पहले ही मैं एक वर्ग में आदरणीय सुब्बाराव जी के, जिनको हम भाई जी कहते हैं, उस वर्ग के नाते यहाँ पर मैं आया था। आज मैं मानता हूँ कि इस प्रारंभ के बाद ये वैसा ही यश और प्रतिष्ठा भूमि प्राप्त करेगी जैसे महात्मा जी के निवास के समय करती थी। मैं फिर से महामहिम राष्ट्रपति जी का, पूज्य बापू जी का, आदरणीय स्वामी जी का अभिनंदन करते हुए मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं माननीय राष्ट्रपति महोदय जी से विनम्र प्रार्थना है कि अपने संदेश से हमें अनुग्रहित करने की कृपा करें। महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में आयोजित मानस हरिजन कथा के इस कार्यक्रम में प्रमुख रूप से उपस्थित केंद्रीय पर्यटन एवं संस्कृति राज्य मंत्री श्री प्रहलाद सिंह पटेल, रामकथा मर्मज्ञ श्रद्धेय श्री मुरारी बापू जी, परमार्थ निकेतन के अध्यक्ष स्वामी चिदानंद सरस्वती जी, हरिजन सेवक संघ के अध्यक्ष डॉक्टर शंकर कुमार सान्याल जी, अन्य गणमान्य अतिथिगण, देवियों और सज्जनों, आज हम जिस स्थान पर मानस कथा के लिए एकत्र हुए हैं उसके कण कण में कस्तूरबा और बापू की स्मृतियां बसी हुई हैं। वे इस आश्रम में कई बार आकर ठहरे। इस आश्रम की स्थापना गांधी जी की प्रेरणा से उस समय के समाज में प्रचलित अस्पृश्यता अर्थात छुआछूत कि कुरीति को मिटाने के उनके आंदोलन के हिस्से के रूप में हुई थी। अस्पृश्य समझे जाने वाले लोगों को गांधी जी ने हरिजन कहा और उनकी सेवा को ईश्वर की सेवा बताया। केवल बताया ही नहीं, करके भी दिखाया। सेवा की इस भावना से गांधी जी ने 1932 में हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी। इसीलिए समाज के वंचित, पीड़ित
और शोषित भाई बहनों व बच्चों की सेवा में कार्यरत इस संस्था के कार्यक्रम में आकर मैं अत्यंत प्रसन्न हूँ। मुझे बताया गया है कि यह संस्था ग्रामीण क्षेत्र के गरीब बच्चों की शिक्षा, स्वास्थ्य और प्रशिक्षण के लिए कई प्रकल्प संचालित कर रही है। मेरे एक सुयोग्य पूर्ववर्ती स्वर्गीय श्री के आर नारायणन की शिक्षा भी इसी संस्था के केरल स्थित आश्रम में हुई थी। आज मैंने इस आश्रम में शुरू किए गए गांधी इंटरप्रिटेशन सेंटर और हरि कुटीर को भी देखा। पर्यटन और संस्कृति राज्य मंत्री श्री प्रहलाद सिंह पटेल ने मुझे एथिक्स मैटर्स द टाइम इज़ नाउ पुस्तक की प्रथम प्रति भी सौंपी है। नैतिकता पर गांधी जी सदैव बल दिया करते थे। मुझे विश्वास है कि इन प्रकल्पों से हमारी युवा पीढ़ी और भावी पीढ़ियों तक गांधी जी का संदेश पहुंचाने में बहुत मदद मिलेगी। दूरगामी प्रभाव वाले इन प्रयासों के लिए मैं संस्था के अध्यक्ष डॉक्टर शंकर कुमार सान्याल, उनके सहयोगियों और आप सबको बधाई एवं शुभकामनाएं देता हूँ। गांधी जी के प्रति अपना गहरा सम्मान और प्रेम व्यक्त करने के लिए लोग उन्हें बापू भी कहते थे। यह एक सुखद संयोग है कि उस गांधी बापू की कथा आज हम एक दूसरे बापू की भावपूर्ण वाणी में सुनेंगे। मैं श्री मुरारी बापू को लंबे समय से जानता हूँ और मुझे उनके प्रवचनों को सुनने का अवसर मिला। उनके साथ मेरा व्यक्तिगत संपर्क उस समय हुआ जब मैं बिहार का राज्यपाल था। मैंने सदैव महसूस किया है कि उनकी रामकथा हर बार कुछ नया संदेश देती है। वास्तव में गांधी जी ने अपने व्यक्तित्व और कृतित्व से जो संदेश, जो आदर्श दुनिया के समक्ष प्रस्तुत किए हैं, वे रामकथा की शिक्षाओं और संदेशों के पूरक हैं। समय और परिस्थिति के अनुसार परिवर्तन करते हुए गांधी जी ने राम के आदर्शों को ही आगे बढ़ाया। देवी और सज्जनों, कहा जाता है कि हरि अनंत हरि कथा अनंता, अर्थात राम अनंत हैं और उनकी कथा भी अनंत है। राम कथा केवल एक आख्यान नहीं है, वह राम के माध्यम से मानव जीवन के उच्च नैतिक आदर्शों को, मर्यादाओं को दुनिया के समक्ष प्रस्तुत करने का माध्यम भी है। एक पुत्र, एक शिष्य, एक भाई, मित्र और राजा के रूप में आदर्श जीवन, मर्यादापूर्ण जीवन कैसे जिया जाए, इसके उदाहरण के रूप में राम का जीवन प्रस्तुत किया गया। इन मर्यादाओं को निभाने के कारण ही प्रभु श्री राम को मर्यादा पुरुषोत्तम भी कहा गया। गांधी जी का जीवन भी एक आदर्श जीवन का उदाहरण है। गांधी जी के मन में राम नाम के प्रति श्रद्धा के बीज बोने वाली उनकी दाई रंभा थी। इसका उल्लेख गांधी जी ने खुद अपनी आत्मकथा में किया है। आध्यात्मिक, मानसिक और शारीरिक तीनों तरह की कठिनाइयों में राम नाम मनुष्य का सबसे बड़ा सहारा बनता है, ऐसी श्रद्धा गांधी जी ने अपने लेखों में प्रकट की है। गांधी जी राम नाम को जीवन का आधार और आत्मा का संबल मानते थे और ये भी मानते थे कि केवल राम का नाम लेना ही पर्याप्त नहीं है, नाम जपने के साथ साथ परिश्रम भी जरूरी है। गांधी जी कहते थे, मैं उनके जो उन्होंने कहा था उसको मैं कोट करता हूँ, उन्होंने कहा था कि मनुष्य के विकास के लिए परिश्रम करना अनिवार्य है, फल का विचार किए बिना परिश्रम करना जरूरी है, राम नाम या वैसा ही कोई पवित्र नाम जरूरी है, महज लेने के लिए नहीं बल्कि आत्मशुद्धि के लिए, प्रयत्नों को सहारा पहुंचाने के लिए और ईश्वर से सीधे सीधे रहनुमाई पाने के लिए। इसीलिए राम नाम का उच्चारण कभी परिश्रम के बदले काम नहीं दे सकता, वह तो परिश्रम को अधिक बलवान बनाने और उसे उचित मार्ग पर ले चलने के लिए है। देवी और सज्जनों,
मुझे बताया गया है कि ये कथा गांधी जी की जयंती के दिन अर्थात 2 अक्टूबर को पूरी होगी। उसी दिन हम सभी भारतवासी एक महत्वपूर्ण संकल्प पूरा करने जा रहे हैं। यह संकल्प है स्वच्छ भारत मिशन का। देश की जनता ने लगभग 5 वर्ष पहले गांधी जी की जयंती के दिन यह संकल्प लिया था कि महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के अवसर पर 2 अक्टूबर 2019 तक भारत को स्वच्छ बनाने का अपना अभियान मिलजुल कर सब पूरा करेंगे। स्वच्छ भारत मिशन में युवाओं ने, सरकारी और गैर सरकारी संगठनों ने महत्वपूर्ण योगदान दिया है। स्वच्छता के मिशन में उत्कृष्ट योगदान करने वाले ऐसे ही कुछ व्यक्तियों और संगठनों को इसी महीने की 6 तारीख को दिल्ली के विज्ञान भवन में सम्मानित करने का मुझे अवसर प्राप्त हुआ था। गांधी जी के अनुसार स्वच्छता का योगदान स्त्री पुरुष समानता और मानव गरिमा की रक्षा में है। उन्होंने जीवन भर स्त्रियों की गरिमा की रक्षा के लिए कार्य किया। निजी जीवन में भी वे हमेशा इसका ध्यान रखते थे। मेरी भी यही मान्यता है कि बेटियों को, महिलाओं को बराबरी का बल्कि उच्च स्तर दिया जाना चाहिए, क्योंकि इससे व्यक्ति स्वयं भी ऊंचा उठता है। लगता है कि हमारी बहनों की संख्या यहाँ कम है। इस मेल डोमिनेटेड सोसाइटी का ये एक मात्र वानगी थी। आज मैंने इस आश्रम में कस्तूरबा की प्रतिमा के दर्शन भी किए। गांधी जी के व्यक्तित्व को संवारने और उनके कार्यों को आगे बढ़ाने में कस्तूरबा का महत्वपूर्ण योगदान रहा। बा और बापू पुस्तक की प्रस्तावना में गांधी जी ने ठीक लिखा है। वो कहते हैं कि बापू को बापू बनाने में बा का बहुत बड़ा हाथ था। स्वयं बापू ने बा के अवसान के बाद कहा था कि अगर बा का साथ ना होता तो मैं इतना ऊंचा उठ ही नहीं सकता था। भारत में जन्म लेने से गांधी जी भारत के तो हैं ही, लेकिन आज वे सभी देशों के हैं, पूरी मानवता के हैं। पूरा विश्व उनका स्मरण एक ऐसी महान आत्मा के रूप में करता है जिसने अहिंसा और सत्याग्रह जैसे जीवन मूल्यों पर चलकर दिखाया। गांधी जी का जीवन एक महाकाव्य है, एक महागाथा है। दुनिया भर के अनेकों देशों में करोड़ों लोग ये गाथा सुन रहे हैं और इससे प्रेरणा प्राप्त कर रहे हैं। देश विदेश में मुझे जाने का जहाँ पर भी अवसर मिला, मैंने जन साधारण से लेकर राष्ट्र प्रमुखों तक गांधी जी के प्रति आदर का भाव देखा। मुझे विश्वास है कि जिस आदर और सम्मान के साथ आज राम कथा सुनी जाती है, उसी भावना के साथ अब से कई सदियों बाद लोग जब गांधी जी की कथा सुनेंगे तो उनकी गाथा से ठीक उसी प्रकार से प्रेरणा लेंगे जैसे आज हम राम कथा से प्रेरणा लेते हैं। गांधी जी के संदेश और उनकी कीर्ति सभी के लिए हितकारी हो, कल्याणकारी हो, इसके लिए मैं अपनी हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। देवी और सज्जनों, आज इस कार्यक्रम में दीप प्रज्वलन के साथ मानस कथा का भी औपचारिक श्री गणेश हो गया। मेरे उद्बोधन के पश्चात एक जो प्रोटोकॉल होता है वो राष्ट्र गान का होगा। मैंने बापू से अनुमति ले ली है और जाने से पूर्व मैं उनको व्यास गद्दी पर बैठने के लिए प्रार्थना करूँगा। राष्ट्रगान के आदर में हम सभी अपने स्थान पर खड़े होने का कष्ट करें।